तो जी सुबह के बज रहे हैं 10 और हमने जाना है आज एक छोटी सी बाइक राइड पर। मैंने फाइनली सुपर बाइक का लाइसेंस अप्लाई किया था और हमारा लर्निंग लाइसेंस आ चुका हुआ है। तो दैट मीन्स कि हमें अब कोई मुश्किल नहीं होगी राइड करते हुए और जब मर्ज़ी जहाँ मर्ज़ी जा सकते हैं। सिर्फ एक बंदा पैसेंजर नहीं बैठ सकता लर्निंग लाइसेंस पे। कैसे अप्लाई किया, कितनी फ़ीस है मलेशिया में, क्या प्रोसीजर है, वो सब मैं आप लोग को बताऊंगा एक डिफरेंट वीडियो में। लेकिन अभी इसकी कुछ SOPs हैं जो हमें फॉलो करने हैं। यार इतनी मेहनत के बाद भी ना यहाँ पर तो लग ही नहीं रहा। इसका मटेरियल ही ऐसा है कि यहाँ पर लग ही नहीं रहा, इधर भी नहीं लग रहा। मैंने फ़िलहाल यहाँ पर इसको लगाया स्टिकर को। अब ये उतर जाएगा, मुझे पता है, क्या पता अभी आते आते ही उतर जाए। और फ्रंट पे मैंने इधर लगाया। तो जी हमने किया था क्वाड लॉक ऑर्डर और ये मैंने ऑलरेडी इधर लगा दिया हुआ है पूरा, ठीक है। ये वाला जो है ना बल्कि सा, इसको अब उतरवाना है। तो जब इसकी सर्विस करवाने जाएंगे तो इसको उतरवाएंगे और इसको यूज़ करना है। अब मैंने इसमें 2 ऑप्शन होती है। फ़ोन है उसका, उस मॉडल का आप केस मंगवा लो, लेकिन मैंने थोड़ा सा यूनिवर्सल मंगवाया। एक हमने इसकी पोजीशन चेक करनी है बस कि ये किस पोजीशन पे सही रहेगा। होपफुली सीधा ही लगा, इसे लग तो सीधा ही रहा। थोड़ा सा ऐसा लग रहा है कि ऐसे लग गया, लेकिन आई थिंक सो ठीक है। यार कसम से मेरा 1 घंटा तो इसी चीज़ के ऊपर लग गया। शुरू करते हैं। ये कोई प्रॉब्लम है, ये मज़ा नहीं आएगा। तो वही सीन हुआ है कि जो वाइड एंगल था उसमें तो बस यहाँ तक नज़र आ रहा है। यार कसम से एक भी चीज़ अच्छी नहीं हो रही है अपने साथ। इसके 2 सोल्यूशन हैं। ये सुपर व्यू ट्राई करता हूँ, अगर तो ये सुपर व्यू अच्छा हुआ तो ठीक है। अदरवाइज़ इसका सोल्यूशन ये है कि या तो मैं कोई और केस लगाऊँ जिसमें अडॉप्टर भी लग सके। तो भाई यार आप लोग इमेजिन नहीं करोगे कि अभी क्या सीन हुआ है। सही है, तो मैं घर से निकल गया हूँ, पूरा अपनी तरफ से मोटो व्लॉग कर रहा हूँ और मैंने माइक तो अटैच किया ही नहीं।
अब आप लोग को आवाज़ आ रही होगी सही से। यार कसम से इतनी गंदी लग चल रही है। अभी कुछ चीज़ें हैं जो और भी लाइफ में जो है ना वो बहुत टफ चल रही हैं। तो अब आवाज़ तो बहुत बेहतर आ रही होगी। अभी भी मैं देख लूँ, मैंने अटैच किया है माइक के नहीं। अल्लाह ताला खैर करे कि आपके सामने मैं कितनी दूर से आया हूँ, कितना ट्रैवल कर लिया और माइक ही नहीं लगा हुआ। अभी हम लोग इस हाईवे से उतरेंगे अब और दूसरी हाईवे की तरफ जाएंगे। मैं सोच रहा हूँ रीफ्यूल कर लूँ घर जाने से पहले। वैसे तो फ्यूल है, लेकिन वो फिर ये होता है कि नेक्स्ट टाइम जब आपने जाना होता है तो फिर आपको ये होता है अच्छा यार फ्यूल ख़त्म हो गया है, चलो पहले फ्यूल डलवाते हैं फिर जाएंगे। तो इसलिए मेरा हमेशा यही होता है कि जब भी राइड ख़त्म करके आप वापस आ रहे हो फ्यूल डलवा लो। आज है संडे, वेंसडे और थर्सडे को मेरी क्लास है ट्रेनिंग की। ओ यार वो भी बहुत खवारी होने वाली है। आपकी सोच है सुबह 8 बजे से लेके 3 बजे तक धूप के अंदर खड़ा करके ट्रेनिंग करवाएंगे। तो उस दिन का भी मेरा आउटफिट यही है जो आज है। नीचे एक इनर फुल स्लीव ताकि हमारी बाजू का रंग जो है ना वो बचा रहे, और उसके ऊपर टी शर्ट। तो वो एक काफ़ी जो है ना वो हवा भी लगती रहती है और आपको प्रोटेक्ट भी रहते हो। चलते हैं घर अभी। यार मुझे फिर से मैंने अभी रिकॉर्डिंग चलाई है, मैंने अपने फ़ोन में कनेक्ट करके GoPro को। चलाई है रिकॉर्डिंग। मैंने कहा कि यार ये आवाज़ मैंने कहा यार ये आवाज़ माइक की तो कभी हो ही नहीं सकती, क्योंकि माइक में अभी भी थोड़ी सी हवा की आवाज़ जो है वो आती है, लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं है कि वो स्लो स्पीड में भी और हाई स्पीड में मतलब थोड़ी सी आवाज़ ख़राब होती है, बट ये नहीं है कि वो बहुत ज़्यादा ही जो है ना वो ख़राब हो जाए। तो मैंने कहा यार ये आवाज़ जो है ना वो इतनी ख़राब नहीं हो सकती, वो वाकई नहीं हो सकती यार, अनबिलीवेबल था। तो मैंने कहा यार ये माइक तो बिल्कुल ही फ़र्क हो गया, लगता है नया माइक ऑर्डर करना पड़ेगा। तो जैसे ही मैंने अपने GoPro की तरफ देखा तो उसके साथ माशाल्लाह से माइक अटैच ही नहीं था। तो मैंने कहा चले जी, लास्ट सिग्नल है। गाड़ी वाले को बहुत गाली है, आ जा फिर बेटा, बहुत जल्दी है ना तुझे। कैच मी। और कसम से ये वाइज़र नीचे करने के बाद ना सुकून आ जाता है, और सिग्नल पे खड़े होकर बिल्कुल पसीना आया होता है। तो जैसे ही आप बाइक चलाते हो तो वो ठंडी ठंडी हवा लगती है, हवा ठंडी लगना शुरू हो जाती है। भाई ट्रैफिक की कीमती हुई तुझे, हर टाइम ट्रैफिक, एक ही लाइन में खड़े हुए हैं सारे, कोई किसी को इतना नहीं है कि हम आगे चले जाएं थोड़ा सा। छुप गया है ना।
था जी हमारा आज का व्लॉग। हमारे स्टिकर इंटैक्ट हैं, अलबत्ता लगे सही नहीं है लेकिन अभी तक कामयाब जा रहा है, ये वाला भी है। तो चलते हैं ऊपर। बहुत ज़्यादा भूख लग गई है, गर्मी भी बहुत लग गई है। ये बात कर लो, एग्जॉस्ट अपना भी ऑन। तो ये था जी आज का व्लॉग, जिसमें हमारी मेहनत बरकरार है, रुकेंगे नहीं।